क्या आप जानते हैं कि खराटे लगाना भी किसी सीरियस बीमारी की अलामत हो सकती है? वही खराटे जिसे लोग बड़ा ही नज़रअंदाज कर रहे होते हैं। लोगों को सालों साल ये खराटे चल रहे होते हैं लेकिन वो इस पे ध्यान ही नहीं देते। हालाँकि लोगों को खुद को नहीं पता लगता लेकिन उनके जो साथ होते हैं उनको ये पता लग जाता है कि ये खराटे लगाता है और सारी रात जो उसकी तो खुद की नींद डिस्टर्ब नहीं होती लेकिन साथ वालों की नींद ज़रूर डिस्टर्ब हो जाती है। जब मरीज़ हमारे पास आते हैं वो अपनी सारी अलामत बता देते हैं। आखिर में जब हम उनसे पूछते हैं कि क्या आप नींद में आपको खर्राटे भी आते हैं? तो उनका जवाब होता है जी हाँ डॉक्टर साहब मुझे खर्राटे भी आ रहे होते हैं। मतलब कि इन खर्राटों को लोग बड़ा ही लाइट ले रहे होते हैं। इन पे ज़्यादा फ़ोकस नहीं देते, ध्यान नहीं देते। हालाँकि ये बहुत ही सीरियस बीमारी का इशारा भी हो सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में यही जानते हैं कि ये खर्राटे क्यों आते हैं और कौन-सी ऐसी बीमारियाँ हैं जिनमें ये खर्राटे आते हैं। तो चलें वीडियो स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है डॉक्टर बाबर रहमान। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल हेल्थ अवेयरनेस बाय डॉक्टर बाबर। तो सबसे पहले जानें कि ये खर्राटे आते ही क्यों हैं? उसके बाद वजूहात की बात करेंगे। तो ये जो हमारा साँस लेने का रास्ता है, ऊपर से तो हम मुँह के ज़रिए और नाक के ज़रिए साँस ले रहे होते हैं। ज़्यादातर हम नाक से लेते हैं, कुछ साँस जो है हम मुँह के ज़रिए ले रहे होते हैं। तो ये आगे जाके जब साँस और मुँह दोनों ये साथ मिल जाते हैं दोनों की एक ही नाली हो जाती है। फिर जैसे ये नीचे आ जाते हैं, फिर ये 2 में डिवाइड हो जाते हैं। हवा जो है वो ट्रेकिया में जा रही होती है यानी कि साँस वाली नाली में और जो खाना है वो जा रहा होता है ईसोफेगस में यानी कि खाने वाली नाली में। तो ये नॉर्मल हमारा सिस्टम होता है। तो ये स्नोरिंग में क्या हो रहा होता है कि किसी भी वजह से अब अगर हमारा ये जो ओरोफेरिंक्स है यहाँ पे ऑब्स्ट्रक्शन हो जाए या तो जो नेज़ल नोज़ है हमारा यहाँ पे ऑब्स्ट्रक्शन हो जाए, यहाँ पे कहीं पे ओरोफेरिंक्स है यहाँ पे ऑब्स्ट्रक्शन हो जाए या हमारा जो वॉइस बॉक्स है वहाँ से ऑब्स्ट्रक्शन हो जाए, वहाँ पे क्या होता है कि जैसे ही हम साँस ले रहे होते हैं तो साँस में वहाँ पे रुकावट आ जाती है यानी को हवा को मुज़ाहमत फ़ेस करनी पड़ सकती है जिसके नतीजे में एक आवाज़ प्रोड्यूस होती है जिसको हम कहते हैं स्नोरिंग या तो खर्राटे। तो खर्राटे इस तरह प्रोड्यूस होते हैं। तो जो नॉर्मल इंसान है जब वो सोता है तो उसकी जो हवा है वो नाक के ज़रिए उसके नेज़ोफेरिंक्स में, फिर ओरोफेरिंक्स में, फिर ट्रेकिया में, फिर फेफड़ों में चली जाती है। ये नॉर्मल इंसान का होता है। किसी भी किस्म में की स हवा में कोई मुज़ाहमत नहीं होती, कोई रुकावट नहीं होती, नॉर्मली इस तरह से साँस जा रही होती है। लेकिन अगर किसी भी वजह से इन रास्तों में से कहीं भी रुकावट हो जाए तो उस इंसान की जो हवा है वो अंदर नहीं जा पाती प्रॉपर, तो उस मुज़ाहमत के रिज़ल्ट में नतीजे में उस इंसान को स्नोरिंग हो रही होती है। तो ये तो मैंने साइंस बता दी आप लोगों को ये स्नोरिंग क्यों होती है। तो अब बात करते हैं अलामात की कि ये स्नोरिंग क्यों होती है और उसके बाद मैं आप लोगों को बताऊँगा कि किन सीरियस बीमारियों में ये स्नोरिंग एक अलामत होती है। तो सबसे जो मोस्ट कॉमन वजह है इस स्नोरिंग की वो तो है ओबेसिटी यानी कि ओवरवेट। अगर किसी भी इंसान का जिस्म का वज़न बढ़ा हुआ है, वो मोटा है, तो उस इंसान में ये स्नोरिंग का होना बहुत ही कॉमन है। उस इंसान में खर्राटे आते हैं। अब बात ये है कि इन मोटे लोगों में खर्राटे क्यों ही आते हैं? तो इनमें जो खर्राटे हैं इसलिए आते हैं कि इनका जो फैट डिपॉज़िट है वो हो जाता है ओरोफेरिंक्स है जो हमारा जहाँ ज़बान ख़त्म हो रही होती है वहाँ पे उनका फैट डिपॉज़िट हो जाता है। जैसे वो सोते हैं वो फैट क्या कर रहा होता है उनकी जो सांस की नाली है उसको ऑब्स्ट्रक्ट कर रहा होता है। तो सांस के रास्ते को जब ऑब्स्ट्रक्शन होगी, रुकावट होगी, तंगी होगी तो वहाँ पे स्नोरिंग प्रोड्यूस होगी। तो मोस्ट कॉमन वजह तो ये है। इसके अलावा सेकंड जो मोस्ट कॉमन वजह है वो है नेज़ल ऑब्स्ट्रक्शन यानी कि किसी भी किस्म के आपके नाक में ऑब्स्ट्रक्शन हो जाए, कोई बंदिश हो जाए, कोई डीएनएस है यानी कि डेविएटेड नेज़ल सेप्टम है या तो कोई पोलिप है या तो कोई मांस अंदर बना हुआ है, कोई रसोली बन गई है, कुछ भी अंदर बन गया इस नेज़ल के रास्ते से तो आपको उस सूरत में भी ये खर्राटे आ सकते हैं। तीसरे नंबर पे है ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया। ये एक बीमारी है, इस पे मैं अलग डिटेल्ड वीडियो बनाऊंगा इस ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया पे। इसमें क्या हो रहा होता है कि जब इंसान सीधा लेटता है तो उसमें क्या होता है कि ये जो टंग है हमारी ज़बान है वो पीछे की तरफ चली जाती है। तो ज़बान जैसे पीछे जाएगी तो ओरोफेरिंक्स को ऑब्स्ट्रक्ट करेगी, तो जब ये ओरोफेरिंक्स ऑब्स्ट्रक्ट होगा तो स्नोरिंग प्रोड्यूस होगी। चौथे नंबर पे इन स्नोरिंग की जो वजह है वो है टॉन्सिल एनलार्जमेंट। किसी भी वजह से अगर ये टॉन्सिल से हमारे ये बड़े हो जाए, इनका कोई इन्फ्लामेशन हो जाए, इनमें कोई ट्यूमर हो जाए, कुछ भी हो जाए, टॉन्सिल अगर बड़े हो जाएँगे तो अगेन ये ऑब्स्ट्रक्शन करेंगे, ऑब्स्ट्रक्शन कैन लीड्स टू द स्नोरिंग। 5वें नंबर पे है टंग स्वेलिंग यानी कि ज़बान में अगर किसी भी वजह से स्वेलिंग हो जाए तो उस वजह से भी ये स्नोरिंग हो सकती है। छठे नंबर पे एलर्जीज़, अगर किसी भी इंसान को एलर्जी हो जाए किसी दवा की वजह से, किसी स्नेक बाइट की वजह से
कोई इंसेक्ट बाइट की वजह से, किसी भी वजह से एलर्जी हो, तो उससे क्या होता है कि एंजियोएडिमा होता है। तो एंजियोएडिमा होगा तो उस इंसान की ज़बान वो भी सूज जाएगी, उसके होंठ भी सूज जाएंगे, तो जो सांस है वो ठीक तरीके से अंदर नहीं जा पाती, जिसके नतीजे में स्नोरिंग हो रहा होता है। इसके अलावा हाइपोथायराइडिज्म, अगर किसी भी इंसान को हाइपोथायराइडिज्म है तो उस कंडीशन में भी स्नोरिंग हो सकती है। इसके अलावा एनलार्ज गोइटर्स, अगर किसी भी इंसान को ये जो थायराइड ग्लैंड है वो बड़ा हो जाए और वहाँ पे वो ऑब्स्ट्रक्ट करना शुरू कर दे हमारे ट्रकिया को, तो इस कंडीशन में भी स्नोरिंग हो सकती है। अब आते हैं कि वो कौन सी सीरियस बीमारियां हैं जिनकी तरफ ये स्नोरिंग यानी कि खराटे इशारा कर रहे होते हैं। मोस्ट कॉमन ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया, अगर किसी भी इंसान को ये स्नोरिंग हो रही है, खराटे लगा रहा है, तो हो सकता है कि उसको ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया हो। तो ये एक बीमारी है, इस बीमारी में इंसान के जिस्म में प्रॉपर ऑक्सीजन नहीं जा पाती, जिसके नतीजे में उस इंसान को आगे चल के हाई ब्लड प्रेशर की बीमारी होती है। दूसरे नंबर पे हाइपरटेंशन, अगर किसी भी इंसान को स्नोरिंग हो रही है तो हो सकता है कि उसको हाइपरटेंशन इन फ्यूचर हो। तीसरे नंबर पे पल्मोनरी काजेज, यानी कि लंग्स के फेफड़ों की बीमारियां, फेफड़ों की काफ़ी सारी ऐसी बीमारियां हैं जिसमें ये स्नोरिंग हो सकती है। तो खराटों को इतना लाइट नहीं लेना चाहिए। अगर किसी भी इंसान को ये खराटे हो रहे हैं तो लाजमी है कि वो अपना प्रॉपर मुआयना करे, अपने डॉक्टर के पास जाए, ईएनटी स्पेशलिस्ट के पास जाए, या तो वो पल्मोनोलॉजिस्ट यानी कि फेफड़ों के डॉक्टर के पास जाए। तो वो उनकी प्रॉपर टेस्टें करवाएंगे, डायग्नोसिस करवाएंगे। अगर तो उनमें कुछ नहीं निकलता तो वेल एंड गुड, अदरवाइज अगर कोई बीमारी है तो उसका प्रॉपर वो इलाज करेंगे। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। डॉक्टर बाबर अमान साइनिंग ऑफ, थैंक यू सो मच।